एक लड़का वापस अपने घर आता है तो उसकी पत्नी कुछ काम कर रही होती है। उसके साथ एक लड़की होती है। तब उसका पति कहता है, ये कौन है? यह कहकर वह अपनी पत्नी पर हाथ उठाता है। तब लड़के की माँ कहती है, रुक जाओ, और अपनी बहू के पास आती है और कहती है, खबरदार, इस लड़की को कुछ किया तो? लड़का कहता है, माँ। उसकी माँ कहती है, मुझे माँ मत कहो। लड़का कहता है, यह कहाँ से आई है? लड़के की माँ कहती है, यह लड़की यहीं रहेगी। तब लड़का गुस्सा हो जाता है और सोचने लगता है। तब उसकी माँ उसे समझाती है कि बेटा, यह लड़की तुम्हारी पत्नी के साथ रहेगी। लड़का कहता है, नहीं रहेगी, और जाने लगता है। तभी उसके घर एक लड़की आती है और कहती है, आपके घर पर शोर क्यों हो रहा है? सब ठीक तो है ना? गुस्से में लड़का कहता है, ये मेरी पत्नी नहीं है। तब लड़की एक तस्वीर दिखाती है और कहती है, ये कौन है? तब लड़का कहता है, ये सब झूठ है, तुम झूठ बोल रही हो, मुझे सच बताओ।